सर्विस मैनुअल की सहायता से मैं कुछ महत्वपूर्ण जानकारी दे देता हूं जो कि नो साउंड फॉल्ट के लिए अनिवार्य है। बात करेंगे कि इसके अंदर हमने क्या क्या चेंज किया है। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, यहाँ आज हम बनाने जा रहे हैं पायोनियर का एम्पलीफायर, जिसका मॉडल नंबर आप देख सकते हैं। नो साउंड फॉल्ट के लिए आया है। चलिए देखते हैं क्या दिक्कत है इसमें। सबसे पहले हम HDMI कॉम DSP IC को वॉश करेंगे। इसमें थोड़ा बहुत जो रस्ट है वो क्लीन हो जाए। चलिए हम पहले इसको क्लीन करेंगे, उसके बाद आगे देखते हैं। इसका जो HDMI कॉम DSP IC है, इसमें पहले किसी ने PCM IC बदली किया है, देखकर लग रहा है। और मैं अक्सर इस बात की चर्चा करता हूँ कि जब भी ये IC बदली करे तो सिर्फ ये ना करे, इसको भी करें। ये दोनों एक जोड़ी है, एक दूसरे के सीरीज़ में रहता है। और ये IC फ़िलहाल ख़राब दिख रही है। कैसे ख़राब है मैं इसकी चर्चा करूँगा। इसका जो ये लास्ट के 2 पिन हैं, इस पर आप ध्यान दीजिए। किसी भी तरह का कोई भी सप्लाई नहीं है इसमें। और अब आते हैं हम पिन नंबर 17 पे। यहाँ पर भी कोई भी सप्लाई नहीं है। इसको हम रिप्लेस करेंगे, बदली करेंगे। साथ ही साथ इसके आसपास के जितने भी छोटे छोटे रेजिस्टेंस है, इसे भी चेक करेंगे। ये है वो IC और ये है इसके लास्ट के 2 पिन। यहाँ पर सप्लाई आनी चाहिए। और ये है वो पिन नंबर 17, यहाँ पर भी सप्लाई आनी चाहिए। कितनी आनी चाहिए इसकी चर्चा मैं आगे चल के आपको करूँगा, चेक करके दिखाऊँगा कितनी आनी चाहिए। IC को तो हम बदली करेंगे ही, साथ इसके अंदर जो है कुछ कैपेसिटर ऐसे हैं जो बहुत ज़्यादा लीकेज है। जैसे कि आप ये देख सकते हो, जो कैपेसिटर काफ़ी ज़्यादा लीकेज मात्रा में है, उसे भी हम चेंज करेंगे। एक यहाँ पर भी है। चलिए सबसे पहले हम IC रिप्लेस करते हैं। बहुत बुरी हालत में है ये कैपेसिटर। हमने जो है इसकी दोनों IC मंगा ली है। अब जो है हम इसको फिट करेंगे।
हम बात करेंगे कि अगर नकारात्मक विचार हमारे मन में आते हैं तो उनसे दूर कैसे रहे। नकार ये कैसे अपने आप रखना चाहिए, ऑप्टिमिस्टिक रखना चाहिए, इसी के बारे में आज राइट हियर ऑन बिग एफएम। ऑल चैनल वर्किंग गुड हो गया है और वर्किंग गुड होने के पीछे की जो कहानी है वो है ये PCM 9211। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि मैं आपको इसके सप्लाई के बारे में बताऊंगा, तो मैं इसकी चर्चा कर लूँ। चर्चा करना भी अनिवार्य है। मैंने सबसे पहले बात किया था लास्ट के पिन की। ये जो PCM IC का जो लास्ट का पिन है उसके बारे में हमने बताया था। चलिए हम सबसे पहले उसी पे सप्लाई चेक करेंगे। आप देख सकते हैं 2.5 वोल्ट। ये कंपलसरी है, अनिवार्य है, आना चाहिए इतनी सप्लाई। और हमने बात की थी पिन नंबर 17। इतनी सप्लाई आनी चाहिए। अगर ये सप्लाई नहीं आ रही है इसका साफ साफ मतलब है कि आपकी जो है ये आईसी ख़राब है। अब हम सर्विस मैनुअल की सहायता से आगे चल के आपको हम समझाएंगे कि ये आईसी काम कैसे करता है। फ़िलहाल हम कुछ महत्वपूर्ण सप्लाई की चर्चा करते हैं। महत्वपूर्ण सप्लाई में ये अपने दो बड़े बड़े कॉइल्स हैं 3.3, ये है 5 वोल्ट। उसके बाद आते हैं ये 2.1, ये ड्राइव का सेक्शन है। 0.900 है, इस बात का ध्यान रखें। ये इनपुट सप्लाई है 3.2। अब हम यहाँ पर आते हैं 1.198, लगभग 1.2 के बराबर है। यहाँ पर 0 है, कुछ भी नहीं है। अब हम 3.16, 3.3 होना चाहिए, 3.16 क्यों है पता नहीं। खैर आगे हम बढ़ते हैं तो कुछ रेगुलेटर्स 1.879 है। अभी ये जो है पूरा वर्किंग गुड तो हो गया है। और हमने बात की थी कुछ कैपेसिटर्स जो कि ख़राब हैं, तो कैपेसिटर्स हमने यहाँ के एक तो चेंज कर दिए जब भी हमने ये आईसी निकाला था, तभी किया था। बाकी भी हम चेक करते हैं कि कोई और कैपेसिटर ख़राब है क्या। चलिए देखते हैं। ये सब हैं संक्रमण के नाक, कान और गले का संक्रमण। कारण, लक्षण और उपचार। अभी हम बात करेंगे कि इसके अंदर हमने क्या क्या चेंज किया है। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, यहाँ पर जो ये कैपेसिटर आप देख रहे हो,
सेकंड ये है 22 MFD का सिल्वर में कैपेसिटर नहीं था मेरे पास, तो मैंने नॉर्मल कैपेसिटर यूज किया है। और तीसरे नंबर पे आता है ये 220 MFD का है। और चौथे नंबर पे है ये 100 MFD का है। जो ख़राब था वही मैंने चेंज किया है, जो अच्छा था उसको हमने चेंज नहीं किया है। और इस काम में मदद करते हैं हमारे ये मीटर, काफ़ी सहयोगी है, बता देते हैं कि कौन सा कैपेसिटर अच्छा है, कौन सा ख़राब है, किसे बदलना चाहिए। फ़िलहाल ऑल वर्किंग गुड है। अभी हम इसको फिट करेंगे, रेडी फॉर डिलीवरी है ये। यहाँ पर एक छूट गया था, उसको भी हमने कर दिया है। ये मेरा ही है क्या? सर्विस मैनुअल की सहायता से मैं कुछ महत्वपूर्ण जानकारी दे देता हूँ, जो कि नो साउंड फॉल्ट के लिए अनिवार्य है। यह है अपना PCM IC। इसके जो लास्ट के दो पिन है 48 और 47, यहाँ पर 2.5 आना ज़रूरी है। साथ ही साथ पिन नंबर 17 डिजिटल आउट, यहाँ पर 1.2 1.3 आना ज़रूरी है। और सप्लाई तो कंपलसरी है ही 42 नंबर पिन पे, इस बात का हमेशा ध्यान रखें। साथ ही साथ मैं सलाह देता हूँ कि ये IC भी चेंज किया जाए 1681। क्यों? ये IC भी ख़राब होगा तो भी नो साउंड इशू आता है, और ये भी ख़राब होगा तो भी नो साउंड आता है। जिन हमारे मित्र का है उन्होंने पहले जिसको भी दिखाया होगा उसने इस IC को तो चेंज किया था, लेकिन वो इस IC को चेंज नहीं कर पाया था, या उसे ये IC मिली नहीं होगी, कारण चाहे जो भी रहा हो। क्योंकि ये IC यहाँ से डिजिटल आउट निकलने के बाद DSP IC से प्रोसेस होकर के सिग्नल यहाँ पे आती है। इसलिए मैं सलाह देता हूँ कि जब भी आप चेंज करें तो ये दोनों IC को एक साथ चेंज करें।